बस गुड। Welcome back to the Crackbone channel. Now in the today's videos, I am going to be posting a wide variety chiropractic adjustment, spinal manipulation, manual therapy or muscle treatment from of ever some best chiropractor with some new addition. Also all of their contact link will be in the description box, that where you can check them directly. Now let's get into this video and I will see you next. Next we have Dr. Ravi Sinde. थोड़ा सा करोड़ लीजिए मेरी तरफ, थोड़ा आगे लीजिए। लोअर लेग स्ट्रेट, फिंगर लॉक कीजिए, नेक को थोड़ा उस तरफ। ओके, बिल्कुल बॉडी को फ्री छोड़ना है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, बस रिलैक्स। आगे, लोअर लेग स्ट्रेट, लोअर लेग स्ट्रेट, सेम फिंगर लॉक कीजिए और नेक को उस तरफ। बिल्कुल बॉडी को फ्री छोड़ना है। रिलैक्स, रिलैक्स, लंबा सांस छोड़ो, बिल्कुल फ्री। थोड़ा उठ के जरा बैठ के देखिए, करोड़ लेके उठिए जरा। ठीक, बेटर है, बेटर लग रहा है ना? हाँ ठीक ही ना। जब मैं मतलब ट्रीटमेंट से जस्ट पहले अभी जब लेटने जा रही थी तो मैं ऐसे किया, मुझे बहुत मुझे पेन हुआ था जोर का। अभी मैं कर रही हूँ तो अभी मेरे को नहीं हो रहा है वो पेन। यस, लंबा सांस छोड़िए, रिलैक्स, गुड। सेम इस तरफ, सेम यहाँ भी। नेक्स्ट स्टेप, लंबा सांस छोड़िए, रिलैक्स, बिल्कुल फ्री। ठीक है, अभी देखिए, अभी हम लोग 2 महीने बाहर रहेंगे तो ऐसा कीजिएगा कि 2 महीने बाद। वही कर रहा हूँ अभी भाई। अच्छा होगा, लेट भी आप लोग। सोच रहा था कि मैं एंड में आता हूँ, मैं तो तुरंत आ जाऊंगा 5 मिनट। यस यस यस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, बिल्कुल फ्री छोड़ने में। रिलैक्स, रिलैक्स, थोड़ा सा इस तरह से पकड़ना है। ऐसे? हाँ, फिंगर को छोड़ना नहीं है। अच्छा। हाँ, आराम से एकदम, बस। रिलैक्स, थोड़ा सा इस तरफ आ जाए। फिंगर को छोड़ना नहीं है, बिल्कुल। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। ठीक है, स्टेप, थोड़ा सा ऊपर जाइए, थोड़ा सा, थोड़ा लाइट, दूध छोड़िए।
कंफर्टेबल है ना नेक? लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, बस लंबा सांस छोड़िए, रिलैक्स, रिलैक्स, ओके, लंबा सांस छोड़िए, छोड़िए, लंबा सांस लो, छोड़ो, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, रिलैक्स, डीप ब्रीथ, ओके। अभी थोड़ा उठ के बैठ जाइए, करवट लेके, ये टेबल पे आ जाइए, इस पे आ जाइए, काफ़ी रिलैक्स है। काफी रिलैक्स है ना? ठीक है, बैठिए, इस तरह बैठिए, लो छोड़िए, काफ़ी रिलैक्स है। काफी रिलैक्स है ना? ठीक है, बैठिए, इस तरह बैठिए, लो छोड़िए, छोड़ना, छोड़िए, रिलैक्स, लो छोड़िए, हाथ ऊपर कीजिए, फिंगर लॉक करके मेरे फिंगर पे रखना है, एल्बो क्लोज कीजिए, यस, लंबा सांस छोड़िए, रिलैक्स, एक बार चल के देखिए और फिर बैठ के देखिए, बैठ के देखिए, बेटर है? हाँ, तकलीफ में बहुत कम है। बहुत कम हो गया ना? हाँ, बैठ जाए ना थोड़ा मुझे एकदम ऐसे शार्प पेन हो रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे कुछ जब आए touch थे हो जब रहा है। जब आए थे जब ऐसा शार्प हो रहा था पेन आपको और टच हो रहा था, अभी वैसा नहीं हो रहा है ना? नहीं, अभी वैसा नहीं हो रहा है। कितना परसेंट तो भी कम हो गया अभी ये? 70% अभी रिलैक्स लग रहा है। ओके। Thanks for watching. Subscribe for